बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेचर टीवी 777 के तमाम दोस्तों को राजाती की तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज अपने गांव में मौजूद हूं और एक तारीखी दरख्त आप दोस्तों से शेयर करूंगा। बरगद का दरख्त है, ऑक ट्री। उसकी हिस्ट्री भी आप दोस्तों को साथ साथ बतलाऊंगा। ये तकरीबन 500 साल पुराने हैं। आए आपको उसका व्यू भी दिखाता हूँ। रहिएगा मेरे साथ। अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, पसंद आने की सूरत में अपने चाहने वालों तक भी इसको जरूर शेयर कीजिएगा। जी दोस्तों, मेरे गांव डंडोत की जो बरगद सिटी है उसमें एंटर हो चुके हैं और सबसे पहले आपको व्यू दिखलाता हूँ इस ट्री का। जरा देखिएगा कि कहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है और कहाँ तक ये जा रहा है। बरगद के बारे में दोस्तों आपको बतलाता चलूं कि हिंदू मजहब में इसकी बहुत ज्यादा अहमियत है। वो इसे बहुत ही मुतबर्रक और बरगुज़ीदा जानते हैं। दुनिया की तारीख में दोस्तों बरगद जो है वो 2500 साल पहले दुनिया के सामने मुतारिफ हुआ और इसकी एज जो है वो आपको बतलाता चलूं कि माहिरीन के मुताबिक 250 साल से लेके 1000 साल तक बरगद की एज होती है। हमारे गांव में दोस्तों एक ये नीचे आपको व्यू दूंगा, ये एक पुराना तालाब था, बहुत पुराना। हिंदुइज्म में भी इसकी बहुत रिस्पेक्ट की जाती थी। आजकल बारिश ना होने की वजह से सीजन जो है वो ऑफ है, बारिश नहीं हो रही, ड्राइनेस की वजह से यहाँ का तालाब भी सूख चुका है। लेकिन आपको दिखलाता चलूं कि हरे भरे हैं यहाँ के जो बोर्ड के दरख्त हैं, बरगद के जो दरख्त हैं वो। और इनकी एज जो यहाँ अपने बुजुर्गों से जब पता करवाया तो कमो बेश ये 500 साल पुराने बरगद के दरख्त हैं। ये जरा देखिएगा कि यहाँ से उनके जो स्टेम हैं उनकी क्या पोजीशन है, उनकी एज कितनी होगी। आप यहीं से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितने पुराने दरख्त हैं। लेकिन इसके बावजूद इनकी जड़ें इतनी दूर होती हैं कि अब इस ऑफ सीजन में भी आप देखेंगे कि इनके पत्ते इंतहाई सरसब्ज हैं। इनकी आप तने देखें, हम तो इन्हें कहते हैं ये शाखें हैं, लेकिन 500 साल पुराना होने की वजह से इनका मंजर आप देखेंगे कि इनके तने, पत्ते और शाखें कहां तक पहुंची हुई हैं। बरगद की दोस्तों जो लंबाई होता है, वाया होता है, ये हजारों फीट तक फैला हुआ होता है और इसकी ऊंचाई जो है वो माहिरीन कहते हैं कि 100 फीट से लेके 300 फीट तक बरगद का जो दरख्त है उसकी ऊंचाई हो सकती है। ये एक ड्राई जो तना है वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करता हूं कि ये तना जो है ये सूख चुका है और इनकी जड़ें जो है वो आप दोस्तों से शेयर करता चलूं कि ये जो है आप देख रहे होंगे कि ये माशाल्लाह से अभी तक दरख्त जो हैं ये हरे भरे हैं और ये उनकी रूट्स हैं। और फिर यहाँ से आप समझ लें कि उनके तने स्टार्ट हो जाते हैं। इन्हीं तनों पे आपको थोड़ा सा ऊपर भी लेके चलता हूं। ये व्यू जो है जरा करीब तक भी आप दोस्तों को देता हूं। इन पे चढ़ना दोस्तों इंतहाई दुश्वार है, लेकिन इसके बावजूद आप दोस्तों के लिए इसको पिक्चराइज करना है तो यहाँ तक आना पड़ेगा। ये बरगद के दरख्त के ऊपर काफी हद तक मैं आ चुका हूँ। ये नीचे हमारा जो सूखा हुआ जड़ है ये उसको दिखला रहा हूँ और ये बरगद का जो दरख्त है उसका व्यू। ये भी तकरीबन 500 फीट तक फैला हुआ दरख्त है। ये दोस्तों आपको दूसरे एंगल से व्यू देता चलूं कि इसका देखेंगे आपके बहुत बड़ा तना है जिसके ऊपर मैं मौजूद हूं और ये आप देख रहे होंगे। ये दोस्तों कम से कम 500 साल पुरानी तारीख हमारे गांव का बरगद का दरख्त। गांव आना हुआ, मैंने समझा आप दोस्तों के साथ इसको शेयर किया जाए। रखिएगा अपना ख्याल, चाहूंगा इजाजत। खुदाए पामान।